Hello, teacher. Why so late? Sorry, teacher. No sorry in my class. Miss Connie, chocolate chip cookies. No eating in my class. हाँ? ऐसे थोड़ी ना आप क्लास में खा सकती हैं। इतने सारे चॉकलेट चिप्स। टीचर, No talking in my class. जब ढेर सारे चॉकलेट चिप्स क्रंची कुकीज में मिले, बन जाए एक डिलिशियस बॉन्ड। बिस्कॉनी चॉकलेट चिप कुकीज। ये दोस्ती मजे की। More chips in every bite.